أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا تمام قسم کی تعریفات اس اللہ اکرم الحاکمین کی ذات کے لیے وہ اللہ جو ہم سب کا خالق ہے ہم سب کا مالک ہے ہم سب کا رازق ہے ہم سب کا داتا ہے نفع نقصان کا مالک ہے بگڑیاں بنانے والا ہے موت و حیات کا مالک ہے جو اعلیٰ کل شیء قدیر ہے جس کے قبضۂ قدرت میں تمام چیزیں ہیں بے شمار لا تعداد نبیرۃ درود و سلام سید الاولین والآخرین امام مصطفیٰ امام الرسل خاتم الانبیاء آقائے دو جہاں کائنات کے سردار نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے صاحب اور ساتھیوں کا بے احترام تشریف رما ماؤں اور بہنوں اللہ مالک العلام کا احسان ہے کہ اس اللہ اکرم الحاکمین نے ہمیں اپنے گھر آنے کی توفیق عطا فرمائی دعا ہے کہ اللہ ہم سب کا آنا مل کر کے بیٹھنا قرآن اور حدیث کی باتوں کو سننا اور سنانا اللہ ہمیں تا حیات اپنے دین کے ساتھ اپنے قرآن اور نبی کے فرمان کے ساتھ اسی طرح ہی جڑ کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور جب تک زندہ ہیں اللہ ہم سب سے اپنے دین کی سربلندیوں کا زیادہ سے زیادہ کام لے لیں جب ہمارا اس دنیا سے جانے کا وقت آئے تو آخری لمحات میں آخری اوقات میں اللہ ہماری زبان پر قرآن کی آیات یا ہماری زبان پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیثوں اور ہماری زبان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرتے ہوئے ہمیں اس دنیا سے اللہ اپنے پاس لے کے جائے اللہ اس طرح کی خوشگوار زندگیاں ہم سب کو نصیب فرمائے اور اس طرح کی خوشگوار موت کا ہم سب کو حقدار اور وارث بنائے حضرات السامعین قرآن مجید کی سورۃ الفتح اس کی 18 نمبر آیت آپ احباب کے سامنے تلاوت کی ہے قرآن مجید کی سورۃ الفتح کی یہ آیت جو ابھی ہم نے سماعت فرمائی اس کا شان نزول کچھ اس طرح سے ہے سن 6 ہجری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب آیا خواب میں کیا دیکھا کہ اپنے ساتھیوں سمیت اپنے صحابہ اکرام کے سمیت اپنے شاگردوں سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت اللہ کی زیارت کے لیے گئے ہیں وہاں پہ جا کے طواف کیا جا رہا ہے صفا مروہ کی سعی کی جا رہی ہے اور زمزم پیا جا رہا ہے جو حج اور عمرے کے ارکان ہیں وہ ادا کیے جا رہے ہیں اور یاد رہے کہ انبیاء کا خواب نبیوں کا خواب اللہ احکم الحاکمین کی طرف سے وحی کی ایک شکل ہوا کرتا ہے ایک خواب میں اور آپ دیکھتے ہیں ہمارے عزیز و اقارب دوست احباب دیکھتے ہیں وہ خواب جھوٹ پر مبنی بھی ہو سکتا ہے وہ خواب سچا بھی ہو سکتا ہے لیکن انبیاء کو آنے والا خواب انبیاء جو خواب دیکھتے ہیں وہ جھوٹا نہیں ہوتا بلکہ وہ سچ پر مبنی اور رب کی طرف سے ایک اشارہ ایک پیغام اور وحی کی ایک شکل ہوتی ہے جس طرح کہ اللہ احکم الحاکمین نے ایک خواب یوسف علیہ السلام کو بھی دکھایا تھا نبی اور پیغمبر تھے اللہ احکم الحاکمین نے یوسف علیہ السلام کو خواب دکھایا اور وہ خواب سچا ہوا خواب کیا دیکھا انی رائیت احدا عشر کوکبا والشمس والقمر رائیتهم لی ساجدین کہ مجھے سورج چاند ستارے یہ سارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں اللہ احکم الحاکمین نے اس خواب کو سچا کر کے دکھایا ابراہیم علیہ السلام کو بھی خواب آیا یہ بات اس لیے ذکر کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پختہ یقین ہو جائے کہ نبی کا خواب صرف خواب کی حد تک نہیں ہوتا بلکہ نبی کا خواب وحی کی ایک شکل ہوتا ہے رب کی طرف سے ایک پیغام اور میسج ہوتا ہے جس کو نبی نے پایہ تکمیل تک پہنچانا ہوتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی بھی ہم سب کے سامنے ہے بیٹا جوان ہوا ہے اللہ احکم الحاکمین نے خواب دکھایا انی اصبحک فانظر ماذا ترى بیٹے کے پاس گیا جا کے کہتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں اب بتا تیرا کیا خیال ہے بیٹا بھی بڑا فرما بردار کہتا ہے ابا جی جس طرح اللہ نے آپ کو کرنے کا حکم دیا ہے آپ وہ کر دیجئے
आसमान वाले रब ने जज्बे को देखते हुए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उस ख्वाब को पूरा करने के तरीके को देखते हुए आसमान वाले रब ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को पीछे कर दिया, वहां पे तुम्बा लिटा दिया, गर्दन पर छुरी चला दी गई। कुर्बानी का भी हमने वक्त गुजारा है हजरत को कुर्बानी का सारा मंजर, और आसमान वाले रब ने आसमान पे बैठे ये ऐलान कर दिया, कद सद्दकतर रुबिया, ऐ इब्राहिम तूने अपने ख्वाब को सच्चा करके दिखाया। उसी तरह मेरे और आपके पीरों मुर्शिद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सब प्यार से कहते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अकाले इस्लातो सलाम को भी एक ख्वाब आता है। ख्वाब में क्या देखा कि बैतुल्लाह की ज्यारत की जा रही है, सफा मरवा की सही की जा रही है, जमदम पिया जा रहा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेदार होते हैं, अपने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को अपना ख्वाब सुनाते हैं कि या मेरे सहाबा मैंने रात को एक ख्वाब देखा है। और याद रहे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब ये ख्वाब आया है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मक्का से निकले हुए 6 साल हो चुके हैं, 6 साल का अरसा गुजर चुका है। मेरे और आपके पीर मुर्शिद मदीने के अंदर मौजूद हैं, मदीने के अंदर रहायश है, मदीने के अंदर सहाबा इकराम की तरबियत है, दावत तबलीग और सारे मामला वहाँ पे किए जा रहे हैं। 6 साल हो चुके हैं मेरे नबी अलैहिस्सलाम मक्का से निकले हुए हैं, दिल बड़ा मचल रहा है, दिल बड़ा तड़प रहा है, एक बड़ी आस है कि कब बुलावा आ जाए, कब अल्लाह हमें मक्के जाने की इजाजत दे, कब हम जाके वहाँ पे बैतुल्लाह की ज्यारत करें। सहाबा इकराम के दिल भी मक्का की मोहब्बत में भरे हुए हैं, लबरेज हैं, दिल तड़प रहे हैं, आंखें मचल रही हैं। जैसे ही नबी अलैहिस्सलाम की नबूवत वाली जुबान से ये अल्फाज सुने, क्या मेरे सहाबा कल रात मैंने ख्वाब देखा, मैं अपने साथियों समेत मक्का की ज्यारत के लिए गया हूँ, बैतुल्लाह का तवाफ कर रहा हूँ। सहाबा इकराम के चेहरे खुशी से मजीद खुश हो गए और उनको भी ये यकीन था, आज हमें भी यकीन होना चाहिए, उनको भी ये यकीन था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो ख्वाब दिखाया है वो ख्वाब झूठा नहीं, वो ख्वाब अन करीब जल्द अज जल्द अल्लाह पूरा करेगा। आखिरकार वो वक्त भी आया, नबी अलैहिस्सलाम ने अपने 1400 सहाबा इकराम को तैयार किया। नबी अलैहिस्सलाम अपने इन सहाबा इकराम को लेकर उम्रा और हज करने का इरादा लेके मदीना से रवाना होते हैं। ज़ुल्हुलैफा का मुकाम आया, चलते चलते ज़ुल्हुलैफा के मुकाम पर पहुंचे नबी अलैहिस्सलाम ने और सहाबा इकराम जो 1400 की तादाद उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम के साथ है, इन सब ने वहां पे उम्रे के एहराम बांधे, कुर्बानियां इन्होंने अपने जानवर साथ लिए हुए हैं, यहाँ से चलना शुरू कर देते हैं। हुदैबिया का मुकाम आया, नबी अलैहिस्सलाम अपनी ऊँटनी पर सवार हैं, हुदैबिया के मुकाम पर नबी अलैहिस्सलाम की ये ऊँटनी बैठ जाती है। सहाबा इकराम परेशान हो गए कि ऊँटनी बैठ क्यों गई है, हो सकता है ये थक गई हो सफर की वजह से। सहाबा इकराम ने स्टिंगे मारी, उसको उठाने की कोशिश की कि ये ऊँटनी उठ जाए। नबी अलैहिस्सलाम ने जब यह सारा मंजर देखा, अकाले सलाम फरमाते हैं मेरे सहाबा छोड़ दो इसको, इसको मेरे रब ने, इसको बिठाने वाली जात ने बिठाया है, इसमें कोई ना कोई हिकमत है। सहाबा इकराम हुदैबिया के मकाम पर मौजूद हैं, खबर मिलती है कि मक्के के चौधरी, मक्के के काफर और मक्के के मुनाफिक और यहूदी सारे मिलके नबी अलैहिस्सलाम के खिलाफ जंग की तैयारियां करके बैठे हैं। वो अपनी तलवारों को तेज कर रहे हैं, अपनी तलवारों को म्यामों से बाहर निकाल के बैठे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके साथियों को, उसके सहाबा को हम मक्के की हदूद में दाखिल नहीं होने देंगे, बैतुल्लाह की ज्यारत नहीं करने देंगे, हुदैबिया के मुकाम पर ही बैठे हैं। नबी अलैहिस्सलाम को इतला हुई, खबर मिली, नबी अलैहिस्सलाम ने वहां पे फौरन से एक मीटिंग रख ली, सहाबा इकराम को इकट्ठा किया, इजलास होने लगा है, मुशावरती इजलास। नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं ऐ मेरे सहाबा, हम जंग के इरादे से तो नहीं जा रहे, हम तो अल्लाह के घर की ज्यारत के लिए जा रहे हैं, हज और उमरे के लिए जा रहे हैं, लेकिन खबर मिली है कि मक्के के काफर जंग की तैयारी करके बैठे हुए हैं, अब क्या करना चाहिए, किसी को भेज के वहां पे हालात का अंदाजा लगाया जा सके। मशावरती टीम बैठी है, मशवरा होना शुरू हो गया कि हम मक्के के अंदर सकीब बना के किसको भेजा जाए, मक्के के अंदर कासिम बना के किसको भेजा जाए। उंगली आई सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पे, नाम आया अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का,
کہ ابو بکر کو بھیجتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا حکم سر آنکھوں پر, لیکن میرا دل یہ کہتا ہے کہ آپ مجھے نہ بھیجیں, میری جگہ عمر کو بھیج دو. آج کسی کو عزت ملے, عزت راس نہیں آتی. حضرات تربیت تربیت, میرے نبی کے صحابہ کی تربیت دیکھو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ اکرام کی مسلمانوں کی تربیت کس انداز میں کی, عزت کا مقام مل رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام 1400 صحابہ میں سے ابو بکر صدیق کا انتخاب کر رہے ہیں, لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا حکم ہے, میرے لیے اس سے بڑے اعزاز کی بات ہو ہی نہیں سکتی, لیکن میرا دل یہ کہتا ہے کہ آپ مجھے رہنے دیں, میری جگہ پہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیج دیں. عزت دی ہے اسلام نے. جب لوگوں کو المسلم اخو المسلم, مسلمان کو مسلمان کا بھائی بنایا ہے, تو بھائی بنانے کے ساتھ اس کو یہ بھی حکم دیا ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کو عزت دینا, اس کی عزت تار تار نہیں کرنا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ مجھے بھیجتے ہیں, اگر آپ مجھے حکم دیتے ہیں, آپ کا حکم میں ماننے کے لیے تیار ہوں, لیکن ایک بات میں جو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ عمر بڑا جلالی طبیعت کا ہے, عمر بڑا جوشیلا ہے, عمر جلدی غصے میں آ جاتا ہے. میں مکے میں جاؤں گا, اگر آپ کے خلاف, اگر اللہ کے خلاف, اگر دین اسلام کے خلاف کسی نے اپنی زبان کو حرکت میں لانے کی کوشش کی تو وہاں پہ ہنگامہ کھڑا ہو جائے گا, وہاں پہ لڑائی جھگڑے کا سین پیدا ہو جائے گا. اللہ کے نبی وہاں پہ معاملات اور حالات بگڑ سکتے ہیں, عمر پھر اپنے آپ کو وہاں پہ روک نہیں پائے گا. لہذا میں ایک مشورہ دیتا ہوں, آپ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ عثمان نرم دل انسان ہے, عثمان سخی انسان ہے. مکے کے اندر قریب و غربا میں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ثقافت بڑی مشہور ہے, اور مکے کے چودھری بھی, مکے کے منافق بھی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ادب کرتے ہیں, حیا کرتے ہیں, اور عثمان کے ساتھ بھی وہاں پہ بدتمیزی نہیں کر سکتا. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرا یہ ارادہ ہے, میرا یہ خیال ہے, میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ مجھے رہنے دیں, میری جگہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیج دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ پسند آیا. اکالے اسلام علیہ السلام نے, یہ پہلا سفیر ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفیر اور قاصد بن کے جا رہا ہے, اور روانگی کس طرف ہے؟ مکے کی طرف. یہاں پر موجود ہیں حدیبیہ کے مقام پر. حدیبیہ سے مکے کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا سفیر اور قاصد بنا کے روانہ کر دیا کہ جاؤ عثمان, جا کے مکے کے کافروں سے کہہ دو ہم لڑائی کرنے کے لیے نہیں آئے, ہم جنگ کے ارادے سے نہیں آئے, ہم آئے ہیں تو صرف اور صرف ایک طرح سے, ہم اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کرنا چاہتے ہیں, طواف کرنا چاہتے ہیں, صفا مروہ کی سعی اور اس کے ساتھ ساتھ زمزم پینا چاہتے ہیں, اس کے علاوہ ہمارا جنگ کا کوئی ارادہ نہیں. اگر جنگ کا ارادہ ہوتا تو ہم اپنے جسموں پہ کفن لپیٹ کے نہ آتے, احرام باندھ کے نہ آتے, قربانیاں ساتھ لے کے نہ آتے, ہم اپنے ساتھ ہتھیار لے کے آتے, اسلحہ لے کے آتے, تلواریں لے کے آتے, اور پھر تمہیں پتا چلتا کہ جنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے. لیکن ہم جنگ کے ارادے سے نہیں آ رہے, ہم کس ارادے سے آ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کے لیے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قاصد اور سفیر بن کے مکے کی طرف روانہ ہو گئے. ادھر مکے والے وہ کہتے ہیں کہ یار ہمیں اپنا کوئی قاصد اور سفیر بھیجنا چاہیے جو جا کے وہاں پہ سی آئی ڈی کر کے آئے, وہاں کے حالات کا جائزہ لے کے آئے, پتہ تو چلے آخر مسلمان کرنا کیا چاہتے ہیں, آخر یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرنا کیا چاہتا ہے, اس کے ساتھیوں کا آخر منصوبہ کیا ہے. عروہ صفوی ابھی مسلمان نہیں ہوئے, کافر ہیں, اور کافروں کا سفیر بن کے یہ عروہ صفوی مکے سے روانہ ہو گیا, ادھر سے عثمان رضی اللہ تعالیٰ روانہ ہو گئے, ادھر سے عروہ صفوی روانہ ہو گیا, اور یہ چلتا چلتا حدیبیہ کے مقام پر پہنچتا ہے, اور وہاں پہ جا کے کیا دیکھتا ہے؟ ایک عجیب سمندر دیکھتا ہے جس کو صحیح بخاری کے اندر امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے. عروہ صفوی رضی اللہ تعالیٰ کو جب آتے ہیں نا تو آ کے دیکھتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وضو کر رہے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھوں میں پانی لیا ہے, اور وضو کا بچا ہوا ہاتھوں سے نکلتا ہوا پانی, اس کی کیفیت کیا ہے کہ صحابہ اکرام کے ہاتھوں پر ہاتھ ہیں, پانی کا ایک قطرہ ایک بوند بھی زمین پر گرنے نہیں دے رہے. وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کے ساتھ لگ کے
गिरने वाला पानी से हम इकराम अपने हाथों में लेके मोहब्बत के साथ उसको अपने जिस्मों पर मल रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम कुल्ली कर रहे हैं, पानी बाहर गिराया, सहाबा इकराम उस पानी को अपने जिस्मों पर मार रहे हैं। मुंह धोया, पानी नीचे गिर रहा है, सहाबा इकराम उसको नीचे गिरने नहीं दे रहे। ये सारा मंजर देख रहा है कि नबी अलैहिस्सलाम वुजू कर रहे हैं, एक एक आज़ा को धोया जा रहा है, वुजू का एक कतरा क्या, एक बूंद भी जमीन पर नहीं गिर रही। सहाबा इकराम ने अपने दामनों को फैलाया हुआ है, अपने हाथों को फैलाया हुआ है और उसी पानी को अकीदत और मोहब्बत का सबूत देने के लिए अपने जिस्मों पर मान रहे हैं। उर्वा सफी ओर में बैठा ये सारा मंजर देख रहा है और वापस जाके ये वहां से वापस रवाना हो गया। उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु मक्के में पहुंच गया। काफर चौधरी यहूदी ईसाई मजूसी जितने भी लाम की वहां पर बैठे हुए थे ये देखते हैं तो मामला ही उलट हो गया। इरादा था कि मोहम्मद और उसके साथी आएंगे और हम डट के उनका मुकाबला करेंगे और आज सफाई हस्ती से इनका नामो निशान मिटा के रख दिया जाएगा, लेकिन देखने में क्या मिल रहा है सामने है अकेले उस्मान रजी अल्लाह तआला। ये इन्होंने अपने गुस्से को थोड़ा ठंडा किया, उस्मान रजी अल्लाह तआला हो गया, अहलन सहलन मरहबा, है उस्मान तेरा आना खुशामदीद हो, बताओ कैसे आना हुआ। उस्मान रजी अल्लाह तआला कहते हैं मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है जो दूसरों पर दिया गया। सहाबा इकराम अपनी जान की बाजियां लगाने के लिए तैयार हो गए उस नबी के लिए और आज उस नबी का नाम आ जाए तो हमें दुरूद पढ़ने की भी फुर्सत नहीं, आप अहबाब के तवज्जो की जरूरत है। कहते हैं मुझे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना समीर और कासिद बना के भेजा है, हम जंग का इरादा लेके नहीं आए, लड़ने के लिए नहीं आए, हम बैतुल्लाह की ज्यारत के लिए आए हैं, हज और उमरा करने के लिए आए हैं, लिहाजा अपने मनसूबों को यहीं पर खत्म कर दो और अपनी लड़ाई को यहीं पे खत्म कर दो, हम जंग का इरादा लेके नहीं आए। अगर जंग का इरादा होता तो हम अपने साथ जानवर लेके ना आते कुर्बान करने के लिए, हम अपने साथ असलहा लेके आते, लेकिन हम निहत्ते हैं, हम निहत्ते हैं, लिहाजा हम जंग नहीं करेंगे। कहते हैं उस्मान ये सामने बैतुल्लाह है, सामने जमजम का कुआं है, सामने सफा मरवा है, जाओ बैतुल्लाह के जी भर के तवाफ कर लो, जी भर के जमजम पी लो, मुकामे इब्राहिम पर नफल अदा कर लो, सफा मरवा की सही कर लो, तुम जितना चाहते हो पी लो, जितने चाहते हो तवाफ कर लो, जी भर के दीदार कर लो, लेकिन अगर तुम कहते हो कि तुम्हारे साथी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हम आने की इजाजत दे दें, ये नहीं हो सकता। तेरा नबी और तेरे नबी के साथी हम उनको यहाँ पे आने की इजाजत नहीं दे सकते। किस्सा मुख्तसर, उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुतल्लिक झूठी अफवाह फैला दी गई। इधर सहाबा इकराम अफवाह से थोड़ा लम्हा पहले सहाबा इकराम आपस में बैठे बात कर रहे हैं कि वाह उस्मान नबी का कासिद बन के गया है, नबी का सफीर बन के गया है, मक्के की सरजमीन पर गया है, तेरे तो बारे न्यारे हो गए, अब तेरा दिल चाहे जितना मर्जी तू तवाफ कर, जमजम पी, सफा मरवा की सही कर, तुझे कोई रोक टोक नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम के कानों में जब ये अल्फाज पड़े आका अलैहिस्सलाम कहते हैं मेरे सहाबा उस्मान तब तक बैतुल्लाह की ज्यारत के लिए नहीं जाएगा जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह की इजाजत ना हो, जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह की रफाकत ना हो, जब तक हम सारे ना हो, तब तक अकेला उस्मान बेशक सफीर बन के गया है, कासिद बन के गया है, जब तक हम सारे नहीं होंगे अकेला उस्मान भी वहां पे बैतुल्लाह की ज्यारत नहीं करेगा। उसने जन है अपने उस उस्मान अपने उस सफीर और कासिद पर यकीन है, एतमाद है, भरोसा और तवक्कुल है कि मेरा उस्मान मेरे बगैर, मेरा उस्मान मेरी इजाजत के बगैर ये काम नहीं करेगा। पर अफसोस, दर अफसोस, दर अफसोस, आज का नाम निहाल मुसलमान जिनके सीने उन सहाबा इकराम के बारे में बुगज से भरे हुए हैं, उन सहाबा इकराम के बारे में इनके सीनों में सिर्फ और सिर्फ बुगज, कीना और हसद ही है। हजरात वो सहाबा जिनके मुतल्लिक मेरे और आपके पीरों मुर्शिद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि पूरी जिंदगी, पूरी की पूरी जिंदगी तुम अल्लाह ताला के रास्ते में सोने और चांदी को खर्च करते रहो, सदका और ज़कात देते रहो, सोने में देते रहो, तुम पूरी जिंदगी ये अमल करते रहो। मेरे एक सहाबी का
सिर्फ एक लम्हे के लिए, एक सेकंड के लिए सिर्फ मेरे पास खड़ा होना, तुम्हारी पूरी जिंदगी का अल्लाह ताला के रास्ते में माल खर्च करना एक लम्हे का मुकाबला नहीं कर सकेगा। वो मेरे नबी के सहाबा, जिन मेरे नबी के सहाबा के मुतल्लक नबी की नबूवत वाली जुबान ने बताते खुद ऐलान किया, ला तसुबू अस्हाबी, अस्हाबी का नुजूम, आसमान देखने में मिलता है, बड़ा खूबसूरत होता है, जब चांद निकलता है इसकी खूबसूरती और खूबसूरत हो जाती है, चांद के साथ जब सितारे होते हैं खूबसूरती में और चार चांद लग जाते हैं। हजरात नबी अलैहिस्सलाम, अगर हम कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम चांद हैं, तो सहाबा उस चांद के सितारे हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला तसुबू अस्हाबी, अस्हाबी का नुजूम, लोगो मेरे नबी को गालियां ना देना, मेरे नबी के सहाबा को बुरा भला मत कहना, उनको गाली गलौज न करना। अस्हाबी का नुजूम, जिस तरह आज तुम आसमान पे सितारों को देखते हो, आसमान की खूबसूरती को मजीद चांद चांद लग जाते हैं, लोगों उसी तरह ही मेरे सहाबा हैं, जिस तरह आसमान की जीनत सितारे हैं उसी तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह की जीनत उसके सहाबा है। मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहना। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के मुतलक ये अफवाह फैला दी गई कि उनको शहीद कर दिया गया। ये वाकया, ये टॉपिक इसलिए आज शुरू किया है, ज़िलहज का महीना है, ज़िलहज का महीना जारी और सारी है, और पिछला जुमा मैं पढ़ा नहीं सका, नहीं तो पिछले जुमे इसी टॉपिक को शुरू करना था। 18 ज़िलहज को सैयदना उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद किया गया। 18 ज़िलहज को ये शहीद हुए थे, और उसी अंदाज से, उसी मौके और मुनासिबत के लिहाज से मैंने ये बातें करना मुनासिब समझी, ताकि हमें अपना भूला हुआ सबक दोबारा से याद हो जाए। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला को मुतल्लक अफवाह फैला दी गई, शहीद कर दिया गया। ये बात चलते चलते इधर हुदैबिया के मुकाम पर मोहम्मद रसूलुल्लाह और नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा को पहुंची, इधर उरवा जाता है और जाके ये सारा मंजर अपने सरदारों को बयान करता है कि तुम उस मोहम्मद और उस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों पर कैसे गलबा पा सकते हो, जो वुज़ू का एक कतरा, एक बूंद भी पानी के नीचे नहीं गिरने देते, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत कैसे देने देंगे? कैसे मुमकिन है कि वुज़ू के कतरे का पानी जमीन पर नहीं गिरने देते? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वुज़ू का जिस्म से निकला हुआ खून का कतरा वो कैसे जमीन पर गिरने देंगे? वो तो अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर देंगे। और यही वो मौका था, यही वो बात थी जिसने उर्वा सफी के दिल को बदला और मुसलमान किया। यार इतनी अकीदत, इतनी मोहब्बत, इतनी चाहत, आखिर इस मोहम्मद के अंदर कोई ना कोई ऐसी बात है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके अंदर कोई ऐसी खासियत है, कोई तो वजह है कि जो इतनी अकीदत करने वाले इसके साथ मौजूद हैं, इसी बात को उन्होंने अपने दिल में लिया, दिल ने इसको सिबगतल्लाह कि अल्लाह का रंग ओढ़ लो, अल्लाह के रंग से अच्छा रंग भला किसका हो सकता है, इस अंदाज में बदला, ये कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। हजरात नबी अलैहिस्सलाम को जब ये खबर मिलती है, नबी अलैहिस्सलाम सारे के सारे सहाबा को जमा करते हैं और फरमाते हैं, मेरे सहाबा मुझे खबर मिली है कि उस्मान को शहीद कर दिया गया है, जबकि ये किसी भी मुल्क का कानून नहीं होता। एक मुल्क अगर दूसरे मुल्क में अपना सफीर और कासिद भेजता है, उस सफीर और कासिद को कत्ल नहीं किया जाता, किसी मुल्क का कानून नहीं है। और अगर सफीर और कासिद को कत्ल कर दिया जाए, मतलब क्या है इसका कि हम आपकी बात को तस्लीम नहीं करते, जो जो होता कर लो, हम जंग करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने हमारे सफीर और कासिद को कत्ल कर दिया। अब मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम सबसे इकरार लेना चाहता हूँ, अहद लेना चाहता हूँ कि हम तब तक यहाँ से वापस नहीं जाएंगे जब तक हम उस्मान की शहादत का बदला ना ले। अच्छा जी, कितने सफीर बना के भेजे थे? बोलिया जना के पता चल गया। सफीर कितने गए थे? कौन? नबी अलैहिस्सलाम को यकीन नहीं था, इन पर एतमाद था ना, भरोसा था। नबी अलैहिस्सलाम को यकीन था, तो इसी यकीन की गरज पर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि मेरा उस्मान अकेला कातुला का तवाफ नहीं करेगा, मेरा उस्मान अकेला जमदम नहीं पिएगा, हम जब सारे जाएंगे फिर ये मामला होगा। यकीन था तो ये सारे बातें कही ना।
नबी की जुबान पर भी यकीन है कि नहीं हम सबको? एक बात मैं करूँ या आप करें, हो सकता है उसमें कोई झूठ भी हो, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम की नबूवत वाली जुबान से निकले अल्फाज क्या झूठ पर मबनी हो सकते हैं? हज़रात नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे सहाबा, हम उस्मान की शहादत का बदला लिए बगैर यहाँ से वापस नहीं जाएंगे। 1400 की तादाद सहाबा इकराम, सबसे नीचे मोहम्मद रसूलुल्लाह का हाथ है। अका अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ रखा और फरमाया, सहाबा मेरे हाथ पर बैत करो, अहद करो कि हम सारे के सारे यकजा होके। हजरात 1399 एक कम 1400, इतनी तादाद यहाँ पर मौजूद है। और एक सहाबी की शहादत की खबर मिली है जिसका नाम है उस्मान रजी अल्लाह तआला को। एक सहाबी की शहादत का बदला लेने के लिए 1399 सहाबा इकराम की जान की बाजी लगाने के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अपने सिपाहियों को तैयार कर लिया। अगर यकीन ना होता तो क्या ये 1399 उनके लिए तैयार किए जाते? आज लोग कहते हैं कि उस्मान रजी अल्लाह तआला ने नबी को धोखा दिया था। नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। अस्तग़फिरुल्लाह, जो बंदा इस तरह के अल्फाज सोचता भी है उसको ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के अपने ईमान का मुहासबा करना चाहिए कि वो उस्मान कि जिसकी शहादत का बदला लेने के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने 1400 सहाबा इकराम को लड़ने के लिए तैयार कर लिया। नबी अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ रखा है, ऊपर 1400 सहाबा इकराम के हाथ हैं। और नबी अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं, आज उस्मान यहाँ पर नहीं है, अगर उस्मान जिंदा होता तो आज वो भी हमारे साथ, अगर कोई बैत का मौका होता उस्मान भी हमारे साथ इस हाथ पे हाथ रख के बैत करता, क्योंकि आज उस्मान यहाँ पर नहीं है। मैं मोहम्मद, सब प्यार से एक बार कह जरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने हाथ को उस्मान का हाथ बना के इन हाथों के ऊपर रख के उस्मान को भी इस बैत के अंदर शामिल करता हूँ। आसमान वाले रब ने जब ये 1400 सहाबा इकराम के अकीदे को देखा, 1400 सहाबा इकराम की नबी अलैहिस्सलाम के साथ जो एक उल्फत और मोहब्बत थी, जब इसको देखा आसमान वाले रब ने आसमान पे बैठे ये ऐलान कर दिया, यदुल्लाहि फौका अयदीहिम, ऐ नबी सबसे नीचे तेरा हाथ है, बीच में सहाबा इकराम का हाथ है, उसके ऊपर तेरा हाथ है, मैं इनसे राजी हो गया। लकद रजी अल्लाह अनिल मुमिनीन इज युबायउनका तहत शजरती, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तेरे इन सहाबा से राजी हो गया जब तूने इनके हाथों पर हाथ रख के इस दरख्त के नीचे बैत की थी जिसको बैत रिजवान कहा जाता है। हजरात अल्लाह अकरम हाकिमीन ने उन सहाबा इकराम के मुतल्लक बशारत का और रजामंदी का ऐलान किया और फरमाया कि नबी सबसे नीचे और सबसे ऊपर तेरा हाथ है, क्योंकि तूने उस्मान का हाथ समझ के रखा है, लेकिन सुन लो यदुल्लाहि फौका अयदीहिम, सारे हाथों के नीचे तेरा हाथ है और इन सारे हाथों के ऊपर अल्लाह का हाथ है। यदुल्लाहि फौका अयदीहिम, इन सारे हाथों के ऊपर आसमान वाले रब ने हाथ रख दिया, वो भी तुम्हारी मदद और नुसरत करेगा। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का पता चल गया कि शहीद नहीं किए गए, अल्लाह का हुक्म आया, क्या मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साल नहीं, लिहाजा आप हुदैबिया के मुकाम से ही वापस हो जाएं। नबी अलैहिस्सलाम ने इसी मौका पर, यानी कि हुदैबिया के मुकाम पर ही जानवरों को कुर्बान किया और इहराम उतारा और यहाँ से ही नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि आप यहाँ से वापस चले हैं। उस साल नबी अलैहिस्सलाम मक्के में बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए अलबत्ता ना जा सके। हजरात बात करने का मतलब ये है, मकसद ये है कि अल्लाह नबी के सहाबा से राजी हुआ है कि नहीं हुआ, और जिन सहाबा से अल्लाह इस मौके पर राजी हुआ था क्या उनमें उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ रख के उनका जिक्र किया था कि नहीं किया था? और हजरात आज उसी उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुतल्लक लोग हाथ उठा उठा के मिंबरों पर, स्टेजों पर, महफलों में, मजलिसों में बकवास करते हैं, हाथ उठा उठा कर उस्मान के मुतल्लक, जिनको मेरे नबी की नबूवत वाली जुबान ने एक मतवा नहीं कई मतवा जन्नत की बशारतें दी। अशरा मुबशरा सहाबा में से हैं। अशरा मुबशरा उन सहाबा को कहा जाता है, 10 की तादाद होती है अशरा, 10 की तादाद को क्या भी कहते हैं अशरा, और मुबशरा उनको कहा जाता है जिनको नबूवत वाली जुबान ने अपनी जिंदगी में जन्नत की बशारत दी। 10 सहाबा जिनको नबूवत वाली जुबान ने अपनी जिंदगी में
कई मर्तबा जन्नत की बशारत दी। उनमें सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु भी हैं, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु भी हैं, उस्मान बिन उफान भी हैं, अली अल मुर्तजा भी हैं, साद बिन साद और सईद भी हैं। हजरत उन सहाबा इकराम के मुतलक दिलों में बुग़्ज़ रखना, क्या उस बंदे के दिल में ईमान मौजूद हो सकता है? आज उन सहाबा के मुतलक जिनको नबूवत वाली जुबान ने जन्नत की गारंटियां दी हैं, उनके मुतलक हाथ उठा उठा के लोग बकवास करें और उनके बारे में बुरी बुरी बातें करें, लोगों के ईमानों पे डाके डालें, उनको अपने ईमान का मुहासबा करना चाहिए। हम ऐसे किसी के लिए हाथ उठाते नहीं है, सहाबा इकराम के लिए हमारा तन मन धन सब कुछ कुर्बान है। हमारी आंखों का नूर है, हमारी आंखों का सुरमा है, उनके पांव के धूल हमारी आंखों का सुरमा है। हजरत उनकी ढेरों कुर्बानियां, लाखों कुर्बानियां, उनकी कुर्बानियां अल्लाह ने जाया नहीं जाने दी। उनकी कुर्बानियों की बदौलत आज मेरे और आपके पास दीन है, विश्व बना के प्लेट में रख के हमारे सामने रख दिया गया। ये दीन बड़ा आसानी से तुम्हें मिल गया, अब इस दीन पर जिंदगी गुजारना शुरू कर लो। पर अफसोस, इतना सादा, इतना आसानी के साथ मिलने वाला दीन भी आज हमको हजम होने के लिए तैयार है। मतलब क्या, हम करीब ही नहीं जाते। मौलवियों का काम है जी, मौलवी बड़ा पुराना बस ठीक है, अभी हफ्ते बाद एक जुमा पढ़ लागे, वो भी जो दिल की था जुमान का टाइम होगा तो चले जाओ जाके चाटकरा मार के चलो जी, जुमे का हक अदा हो गया। अल्लाह के दीन है, मजाक नहीं। नबूवत वाली जुमान ने जिन सहाबा इकराम के मतलब ये अल्फाज कहे कि वो जन्नत में दाखिल हो गया, जन्नत में दाखिल हो गया, उन सहाबा इकराम के मतलब आज कल हमें बातें सुनने को मिलती हैं और मिलेंगी भी। दुआ करें अल्लाह ऐसे लोगों को या तो हिदायत दे दे, सारे आमीन कहें, एक मतलब फिर, या अल्लाह ऐसे लोगों को तबाह बर्बाद कर दे, जलील और रुसवा कर दे, निशाने इबरत बना दे। यार वो मेरे नबी के सहाबा जिनको नबूवत वाली जुबान ने सितारे कहा है, नबूवत वाली जुबान ने सितारे कहा। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला को कौन सी अजीम हस्ती है। इंशाल्लाह आइंदा जुमे इसी बात को आगे लेकर चलेंगे कि उस्मान रजी अल्लाह तआला जैसी अजीम हस्ती, हर सहाबी अपना अपना एक लेवल, अपना अपना एक मुकाम, अपना अपना एक रुतबा रखता है। हम किसी सहाबी की शान में कमी नहीं करते, हम किसी सहाबी की शान में ज्यादती नहीं करते। अल्लाह अहकम हाकिमीन ने उनको जो जो मुकामात दिए हैं वो रब को बेहतर पता है, लेकिन अहादीस के अंदर जो जो उनकी फजीलतें, जो जो उनकी सीरत में, जो जो उनकी हालात जिंदगी के मतलब बातें आई हैं, इंशाल्लाह मुख्तसर अंदाज में आइंदा जुमे भी इंशाल्लाह उनको बयान करेंगे। अल्लाह अहकम हाकिमीन हम सबको, हमारे दिलों को सहाबा इकराम की मोहब्बत से भर दे, हमें वैसी जिंदगियां बनाने की तौफीक दे जिस तरह की जिंदगियां सहाबा इकराम गुजार के गए। हजरात यकीन जानिए वो जिंदगियां बड़ी खूबसूरत जिंदगियां थी, तभी तो उनकी जिंदगियों को देख के आसमान वाले रब ने कहा था रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह इनसे राजी हो गया, वो रब से राजी हो गए। अल्लाह हमें भी ऐसी जिंदगियां बनाने की, ऐसी जिंदगियां गुजारने की तौफीक दे कि वो रब हमसे राजी हो जाए।